तो काफ़ी लोगों के स्लिंग फैन में ये प्रॉब्लम होता है, साउंड का प्रॉब्लम। तो आज साउंड का प्रॉब्लम सही करेंगे। देखेंगे इस स्लिंग फैन में काफ़ी ज़्यादा साउंड कर रहा है, इसको रिपेयरिंग कैसे करेंगे, एक बार साउंड सुने। तो इसमें प्रॉब्लम जो होगा बैरिंग का होगा। एक तो इसमें बैरिंग 6201 का लगता है, एक दूसरा 6202 का लगता है। तो एक बार इसको हम ओपन कर लेते हैं बॉडी, और बैरिंग के साथ साथ शाफ्ट को भी देख लेते हैं। कभी कभी क्या होता है कि बैरिंग और शाफ्ट दोनों खराब रहता है। और साथ ही साथ ये भी देखेंगे कि इसमें सिंगल बैरिंग खराब है या फिर डबल बैरिंग खराब है, क्योंकि दो बैरिंग होता है। तो यहाँ से हम ओपन कर लेते हैं और फटाफट बिना टाइम लगाए इसको अच्छे से खोल के फिर देखते हैं बैरिंग कौन सा वाला खराब है। तो अगर आपके पास स्लिंग फैन है या फिर कोई भी फैन है, अगर साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है तो दो ही जगह से होता है, एक तो बैरिंग के जगह से, दूसरा शाफ्ट की जगह से। तो बिल्कुल अगर इस वीडियो को पूरा देख रहे हैं तो इजीली आप चेंज कर सकते हैं बैरिंग अपना। तो बॉडी को खोल लेते हैं, और घर पे भी अगर चेंज करना चाहते हैं तो बिल्कुल जब कनेक्शन से वायरिंग यहाँ पे डिसकनेक्ट करें तो छोटा सा एक वीडियो शूट कर लें। इससे क्या होगा, आपको कनेक्शन नहीं भूलेगा अगर घर पे सही कर रहे हैं तो। यहाँ पे देखेंगे ये बैक बैरिंग है, कितना ज़्यादा साउंड है। और एक बैरिंग इसमें ऊपर लगा रहता है, तो यहाँ पे दोनों बैरिंग को हम चेंज कर लेंगे। यहाँ पे हम कूलर का इस्तेमाल करेंगे और इस वाले कूलर से हम दोनों बैरिंग इजीली निकाल लेंगे। तो नीचे 6201 का लगता है और ऊपर 6202 का। तो देखेंगे ये है अपने पास बैरिंग, बहुत बड़ी कोई ब्रांड नहीं है, लेकिन हाँ चलेगा, बिल्कुल चलेगा। 6201 6202। अब यहाँ पे अपने पास एल्युमिनियम का कॉइल था, इसको हम इसमें इंस्टॉल करेंगे। तो पहले बैरिंग को ऊपर से हम फिट कर लेते हैं 6202 को ऐसे करके, और किसी पाइप के सहारे हम इसमें ठोक देंगे। और यहाँ पे जैसे ठोकेंगे बिल्कुल ये सही फिक्स हो जाएगा। और नीचे 6201 का बैरिंग इसमें इंस्टॉल करेंगे। तो पहले ऊपर से बॉडी को इसके अच्छे से फिट कर लेते हैं, फिर इसमें टाइट कर लेते हैं, और यहाँ से इस बैरिंग को नीचे वाले में फिट कर लेते हैं। और उसके बाद इसको जो भी इसमें बोल्ट लगा हुआ है अच्छे से इस बोल्ट को हम टाइट कर लेंगे। तो टाइट कर लेते हैं, इसके बाद से सभी पेचेस को दोबारा टाइट कर लेते हैं, फुल ऐसे ठोक देते हैं। इससे क्या होता है, बिल्कुल सही फिट हो जाता है। तो ठीक है, यहाँ से ऐसे हम कर देते हैं, और फिर इसको चेक करते हैं क्या वही साउंड है या फिर साउंड इसमें से रिमूव हो गया है। देखेंगे बिल्कुल साउंड इसमें से ख़त्म हो गया है। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।